वेरी गुड मॉर्निंग। मेरा नाम डॉक्टर मधुर सवानी है। आज हम लोग खांसी कफ के लिए कैसी एक्सरसाइजेस, कैसी पोजीशंस लेनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। क्या होता है जब आपको कफ डेवलप होता है और कफ निकल नहीं पाता तो काफी तकलीफ होती है। कोविड पेशेंट्स में हमने देखा है वो पूरी टाइम कफिंग करते रहे। आज हम आपको थोड़ी बहुत टेक्निक्स दिखाएंगे जैसे कि आपका कफ निकले एंड यू फील कंफर्टेबल, यू फील रिलैक्स्ड एंड हैव अ गुड स्लीप एंड रिकवर प्रॉपर्ली। फर्स्ट टेक्निक में हम लोग ट्राई करेंगे कि साइड के लोब से ब्रीदिंग करें। क्या होता है जब आपको कफ जमा होता है तो लंग्स के नीचे के लोब्स में कफ जमा हो, उसको प्रिवेंट करने के लिए और वहां से कफ निकालने के लिए ये टेक्निक यूज की जाती है। जैसे सेंट्रल में कफ आ जाए और फिर आराम से आप कफिंग कर सके। इसके लिए ट्राई कीजिए, जब आप ये करें पल्स ऑक्सीमीटर पहन के रखिएगा। जैसे अगर मुझे राइट साइड का करना है तो मैं लेफ्ट हैंड यूज करके ब्रीथ करूंगा साइड के सेगमेंट में। ऐसा मैं 3 बार करूंगा और चौथी बार मैं हफ करूंगा। हफ एक टेक्निक है जिसमें आपको सारी हवा निकाल देनी होती है जिससे सारा कफ निकल के सेंट्रल में आ जाए। तो दूसरी बार, तीसरी बार और फिर आप हफिंग टेक्निक करेंगे जिसमें आप पूरी सांस अंदर लेंगे ये सेकंड टेक्निक में मैं आपको दिखाऊंगा कि जैसे अगर कफिंग आती है, जब ऐसा लगे कि बहुत सारी खांसी आ रही है तो आप पिल्लो यूज कीजिए, उसको अपने चेस्ट के पास रखिए, आगे थोड़ा बेंड करके एल्बो सपोर्ट करके इस तरीके से कफिंग कीजिए। तो क्या होता है आपके मसल्स को ज्यादा स्ट्रेन नहीं पड़ता, उस पर तकलीफ नहीं होती और फिर खांसते वक्त आपकी एनर्जी भी कम यूटिलाइज होती है जिससे आपको थकान भी कम लगती है। ये थर्ड टेक्निक है। थर्ड टेक्निक में आप इस वजह से हम लोग दिखाते हैं क्योंकि क्या होता है रेगुलरली कम सांस लेते रहे ब्रेथलेसनेस हो जाती है। तो ब्रेथलेसनेस नहीं हो, पेशेंट कंफर्टेबली ब्रीदिंग, इस वजह से थर्ड टेक्निक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पल्स ऑक्सीमीटर पहन के इस तरीके से हाथ पेट पे रख के ये टेक्निक में याद रखिएगा कि आपकी पल्स धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएगी, आपका ऑक्सीजन रेट भी इंप्रूव होगा। कुछ लोगों को जिनको तकलीफ ज्यादा है वो इस पोजीशन में सो भी सकते हैं। हम लोग आपके लिए काफी सारे वीडियोस बना रहे हैं। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है और फिजियोथेरेपिस्ट व्यू पॉइंट चाहिए तो प्लीज लेट अस नो, हम आपको ट्राई करेंगे उसके बारे में इंफॉर्मेशन देने का।